बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो अल्लाह ताला आप सब लोगों को जहाँ भी रखे खुश रखे, शाद व आबाद रहें। अल्लाह पाक आप सब लोगों को हलाल रिज़्क़ अता करे और हराम के रिज़्क़ से बचाए और इतना रिज़्क़ दे कि अल्लाह आप लोगों को किसी भी शख्स का मोहताज ना करे। तो इसी दुआ के साथ आइए आज की इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज फिर जो है ना चारपाई बाहर आ गई है और जमाल खान इधर बैठा हुआ है। ये उसका खिलौना पड़ा हुआ है, ये कपड़े वगैरह पड़े हुए हैं। तो मेन जो वजह है वो ये है कि इस भैंस ने ना ये छोटा सा बच्चा दिया है। ये दूसरी भैंस है, पहले वाली उधर मैंने बांध दी थी। इंशाल्लाह 3 माह के बाद इसका बच्चा आ जाएगा। ये आप लोग ये देख रहे हैं कौवा इस भैंस को तंग कर रहा है। इस मुर्गी का जो है ना पानी में अक्स बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। घर पुजाम कैनल बासिंग। अगर ये मेरी छोटी सी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो ये ज़रूर करना और अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखना। इंशाल्लाह मिलते हैं कल की एक और ही खूबसूरत वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।